फ्रेंड्स हाउ आर यू सानू बहुत कॉल तो मैसेजेस आ रहे थे कि बच्चों लिए जिमें कफ कोल्ड हो जाता है तो वो की घरेलू उपाय आ इसलिए असी तुहानू एक होम रेमेडी दसन जा रही हैं जिमें पिपली चूरन तुसी शहद विच पा के तुसी बच्चों को चटा सकते हो। ये 10 to 15 डेज़ देना है, ये बच्चे रिलीफ मिलेगा। इस तो बिना जे तुसी आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेना चाहते हो तो साडी क्लिनिक विजिट कर सकते हो या फिर ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले सकते हो, क्योंकि ये साडे कोल स्पेशल ट्रीटमेंट है तो परमानेंट ट्रीटमेंट रहेगा। थैंक यू।